ये देखिए, अब ये गेहूं का खेती है, इसके अंदर कुछ गेहूं खा रहे हैं। अभी थोड़ी देर पहले इन्होंने मेरे केसर के खेत में केसर खाई और अभी गेहूं वगैरह खाने के लिए। आपने अभी आवाज़ सुनी इनकी। कितनी मधुर आवाज़ है। और ये है हमारे राष्ट्रीय पक्षी मोर, जिसके बोलने से भी इतनी मधुर आवाज़ में ये हम सब का जो है मन मोह लेते। ये कितना मनमोहक दृश्य है। ये देखो, इतने, ये 70 से भी ज़्यादा है। अभी मेरे सामने देखिए, ये यहाँ पर हैं, ये कितने मोर हैं। देखो, ये सब गेहूं खा रहे हैं ये। और एक उधर से आ रहा है, देखो वो झाड़ियों के अंदर से आ रहा है। देखो एक और है, वो थोड़ा दूर है, वो देखो उन झाड़ियों में से निकल रहा है, झाड़ियों में। उसके अलावा एक ये देखो दीवार के ऊपर जा रहा है। देखो ये चलते हुए, देखो ये जा रहा है, ये जा रहा है। और कुछ उधर हैं, देखिए ये देखो उधर हैं, ये वो विचरण कर रहे हैं, देखो वहाँ पर। और एक और आगे बैठा हुआ है मोर, ये देखो वहाँ पर है। तो इस प्रकार से ये 70 से भी ज़्यादा। अभी एक मयूरी है, ये अभी देखो वहाँ जा रही है, इसमें केसर खाने के लिए जा रही है वो धीरे धीरे। और ये मेरा ये केसर का खेत है, ये केसर का खेत है, देखिए जी। ये केसर अभी खड़ी हुई है। आज ओलावृष्टि हुई, बारिश हुई, और बारिश के कारण इसमें जो है मोरों ने खूब लुफ्त उठाई है। केसर खा कर के ये और अंडे बच्चे देंगे। और यहाँ का दृश्य जो है, इसको मयूर वातावरण कह पाएंगे हम। देखो एक इधर भी घूम रहा है, यहाँ पर देखो वो जा रहा है, वो जा रहा है। देखो धीरे धीरे नीचे उतर के आ गया दीवार से, और वो पेड़ के उधर आ गया। देखिए वो जा रहा है, अभी वो जा रहा है। देखो कितना अच्छा लग रहा है। और ये देखो अभी दौड़े आ रहे हैं, ये देखो फिर दौड़े आ रहे हैं, दौड़ते आ रहे हैं, ये केसर खाने के लिए दौड़ रहे हैं। देखो होड़ मची हुई है कि हमें, क्योंकि उधर जो है वो मयूरी पहुंच गई, तो उसने आवाज़ लगाई, एक मोर भी है उसके साथ। तो ये दौड़ते हुए आ रहे हैं, देखो वो दौड़ते हुए आ रहे हैं। इनमें ऐसा लग रहा है कि इनको जो राशन मिलने वाला है वो वहीं पर ही मिलेगा। देखो दौड़ते हुए जा रहे, वो आवाज़ लगा रहा है। दूसरी तरफ बैठा हुआ है, वो आवाज़ लगा रहा है, भाई इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, अच्छा सामान है। देखो ये है, अब इसमें ये पक्षी है कुछ, टटीरी जिसको कहते हैं, उसने, उनके अंडे बच्चे हैं इधर, तो उसने विरोध किया कि भाई तुम हमारे क्षेत्र में क्यों आ गए। तो इसलिए जो है वो उनको पीछे मुड़ कर दिया है। तो वो वापस अपने केसर के खेत में जा रहे हैं। वो देखो एक और है उधर, वो देखो वो है उधर, ये है। और एक उधर बैठा हुआ है आराम से, वो देखो उधर है। तो ये तकरीबन एक उधर है, देखो ये पेड़ के पास है, वो उधर से दिखाई देगा, यहाँ पर है, देखो वो रहा। और ये है, देखो कम से कम भी 10-15 मोर तो यहाँ भी लगे हुए हैं। ये अनाज खा रहे हैं। एक ये बैठा हुआ अपने खा पी करके आराम से, ये इंतज़ार कर रहा है। वो चल दिया है, अभी ये चल पड़े, अपने केसर के खेत की ओर ही चल पड़े हैं। वो मेरी तरफ ही आ रहा है, ये देख लो। इसको पता है कि भाई केसर के खेत में जाना है। और ये आदमी कुछ कहने वाला नहीं है। इसका नाम लालचंद आर्य है। तो मैं तो ये कहूँगा कि कृण्वन्तो विश्वम मार्यम, पक्षियों की देखभाल करो। और जीव जंतु पक्षी, वो देखो वो भी चल के आ रहे हैं, वो भी दौड़ कर आ रहे हैं। भाई वो हमारे साथी चल दिए तो हम क्यों पीछे रहें। वो सब दौड़ कर के आ रहे हैं, देखो वो सब आएंगे, इधर ही आएंगे। ये देखो बिल्कुल मेरे नज़दीक आ गया है। देखो इसको कोई डर नहीं है कि भाई मैं किसी आदमी के पास से निकल। खूब मोरों की चहचहाट हो रही है। देखो
आज थोड़ा सा बरसात हुई, ओलावृष्टि हुई। ओलावृष्टि होने से हमारे केसर के खेतों से जो बीज था वो झड़ गया, तो वो बीजों को खाने के लिए ये आ रहे हैं। क्योंकि ज़मीन के अंदर गिर गया तो वो बीज हमारे भी किसी काम का नहीं रहेगा, और ये कम से कम इन पक्षियों के पेट में तो जाएगा। ये पक्षी कम से कम तंदुरुस्त होंगे, इनके पंख और अधिक मात्रा में और सुंदर निकलेंगे। इसलिए इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि पूरे भारत में इस केसर खेती के बारे में भी मैं जानकारी देना चाहूँगा कि केसर एक ऐसी औषधीय पौधा है जो प्रकृति का पौधा है। इस पौधे के अंदर जो केसर जो निकलती है वो ये है, देखो हम इसको तोड़ नहीं पाए, ये केसर है और इसको जो है हम तोड़ नहीं पाए, और ये बरसात से ख़राब हो चुकी है। इसलिए अब हम सोच रहे हैं, क्योंकि ये अभी बिल्कुल लटक गई, तो इस प्रकार से इस केसर को हम उतना अच्छा नहीं समझ रहे कि भाई इसको तोड़ करके हम मार्केट में भेजें, क्योंकि मार्केट में भेजने से अच्छी चीज़ों को भेजना मार्केट में अच्छी बात है। और ये मेरा केसर का खेत है, मैं केसर के खेत में खड़ा हूँ, और आप देखना चाहे तो ये मोर भी देखो वो आ गया है उधर, दौड़ते हुए पहुँच गया है, और ये अब केसर खाने के लिए तैयारी में है। तो इस प्रकार से आप इसको सब्सक्राइब करें और लाइक करें और पूरे भारत में फैलाएं। मैं सभी दोस्तों से निवेदन करना चाहूँगा, जो इसको देख रहे हैं वो ज़रूर इसका आनंद लें, और मोरों को देखने के लिए आप ज़रूर इसका जो है YouTube चैनल को अवश्य देखें। ये देखो हमारे श्रीमती जी है, ये इनको उखाड़ रही है, क्योंकि अभी पक चुकी है, और ये अभी इसको ऐसे ही उखाड़ करके, ज़मीन गीली हो गई तो इस प्रकार से इसको उखाड़ करके और ये डाल रही हैं। ये देखिए, ये श्रीमती फूलवती यादव हैं, और ये जो है अब इसमें से, क्योंकि बड़े आराम से निकल रहा है, इसको जो है इसमें कोई आपत्ति नहीं है, और इसको हम इसमें खेत खलिहान में डाल करके और फिर इसको आराम से इसको निकाल लेंगे। ये देखो जी, और केसर को जो है हम इसका बीज एकत्रित करके और इसको हम जो भाई हमारे पास डिमांड करेंगे उनको हम बेचेंगे, और इसका दाम रहेगा 50,000 रुपये किलो। और ये देखो ये दोनों मोर आराम से इधर आ रहे हैं, ये दोनों अपने इधर केसर खाने की तैयारी में है। चलो ठीक है जी, अच्छा जी भाई साहब, नमस्ते जी। पूरे देश को मेरा नमस्कार है, नमन है, सभी देशवासियों को नमस्ते जी।